कुमार अग्रवाल वीडियो। देखिए आज मैं करने, इसको गैस करो, इसको देखिए कि आज मैं क्या करने वाली हूँ। अगर गैस कर लिया हो तो हम वीडियो स्टार्ट करें। चलो करते हैं। ये देखो तू, आज हम बनाए हैं मेकअप वीडियो। ये है बेल से बेल, क्या बोलते हैं, ब्रेसलेट है ये। देखो वाओ, इसको तो रियल में पहन सकते हैं। वाओ, टू ब्यूटीफुल अंगूठी, टू ब्यूटीफुल रिंग। चलो इसको भी पहन ही लेते हैं हम। ऐसा देखो हम कितने अभी, देखो एक सेविंग क्रीम, और इसमें सेविंग किससे करते हैं बताऊं। इससे ऐसा लेते हैं, लगाते हैं, फिर ऐसा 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 निकाल लेते हैं। तो बड़ी नेक्स्ट निकालते हैं टू। वाओ, आप इसमें पानी भर सकते हैं और ये अच्छी क्वालिटी के हैं। और ये 1 नेल पॉलिश 1 परफ्यूम, इसमें भी आप पानी भर सकते हैं। देखो पर जो यहाँ से निकल जाएगा। ये देखो, ये मैंने बनाया था जो मैं इसमें मिक्स कर दी थी। देखो 1 कॉम, देखो रियल क्लिप। या देखो आप इसको ऐसे भी लगा सकते हो। टू मोर क्लिप्स, आपको एक नहीं दिखाई होगी। ये देखो मस्कारा, इसको ऐसा लगाते हैं। मम्मी लोग को आपने कभी तो देखा होगा इसको लगाते हुए। इसमें कितने कलर है बड़ी बताओ। टोटल 6 कलर्स बताओ। ग्रीन, पर्पल, येलो, पिंक, ऑरेंज एंड लास्ट में है ब्लू। और देखो ये इसका ब्रश ऐसे ऐसे लगाते हैं। देखो कितने सारे 1 कॉम और 1 कॉम और 1 कॉम। देखो रियल आईना इसमें मेरा शक्ल की तरह। देखो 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 ना। और देखो सेकंड में ये पर्स, ये पर्स एकदम ज्यादा ब्यूटीफुल है। देखो इसमें ना इसको भरते, देखो ऐसी खाली जगह। और क्या निकाले, और क्या निकाले, और क्या निकाले। देखो एक हेयर ड्रायर जो ऐसे भी होते हैं। देखो दबा भी सकते इसको। देखो क्या निकला, कुछ तो नहीं निकला बड़ी। देखो एक स्ट्रेटनर जो खुलता नहीं है। देखो हेयर कर्ल करने वाला लगा लो। देखो ये खुलता भी है, इसमें बुआ लगा के देखिए। और क्या करने वाले ये, देखो इसको यहाँ पे लगाते हैं ताकि पता चले। देखो वाओ कितने क्यूट चेयर। देखो एक 1 लिपस्टिक जो नहीं खुलता, और 1
लिपस्टिक, ये वाला खुलता है बड़ी। मैं तो लगा लिया, आप भी लगा लो। देखो बड़ी, वन मिनी पर्स। और क्या निकाले, और क्या निकाले, और क्या निकाले। देखो बड़ी, इसको पॉप ऐसे लगाते हैं जो ऐसा। देखो और एक पॉप। देखो वन क्रीम। देखो बड़ी, टू प्यारे प्यारे हेयर बैंड्स। देखो बडीज, ये टू हीरा। जैसे क्रीम व्रीम लगाते तो ऐसे करके सोचते हैं ना, इनको लगा के इसे ये है। टू, देखो टू पीस। और ये तो क्या, अरे देखो दोनों कितने प्यारे हैं। और इसका तो ये लटक रहा है, क्या चीज है, तोड़ देते हैं दुनिया। कितने प्यारे प्यारे चीज मिले है ना। ये देखो 3 पाउडर लगाने के लिए। और क्या निकाले, और क्या निकाले, ये निकालते हैं। देखो बड़ी, और रबर इससे ऐसा चोट करके डालूंगा। और देखो ये मेरे को मेरी नानी ने दिया था बर्थडे। ये देखो कितने बिकी है, तो मिनी है। और ये है अपना ताला, जिसमें हम मेकअप सेट को ऐसे ताला लगाएंगे। यार लगा नहीं लग रहा है, खोल देते हैं। चलो अभी लग रखा है मेकअप सेट में ताला, अभी खोल देते हैं। चलो यार ठीक है, खुल गया। बडीज बाय। और ये वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना। एंड बाय बाय। वरना आपका बाल काट दूंगी, मजाक कर रही हूँ, मजाक।